एक इग्निस देखी है जो रेस पैक बनी हुई है प्रॉपर इस तरीके की इग्निस और इस तरीके से मतलब बनी हुई और इस तरीके का म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ। मैंने सच बताऊं तो देखी नहीं है। होती है बाहर से कराते हो? भाई से बाहर से होती है क्योंकि कंपनी वाले गाड़ी मेरी स्टेज 2 है और इसमें पूरा डीकैट हो रखी है ये और वेलोट्रॉनिक लगा हुआ है इसके अंदर। लगा रखी है गियर नोक की जगह एक तरीके पूरी तलवार जैसी है। एक 4 चैनल है अपना, ये वाला मतलब 4 चैनल है। ये मोको का अपना 1500 RMS ब्लैक सीरीज, क्योंकि ये हमारा 12 इंची का डबल कॉइल का बूफर लगा हुआ है एक और इसके पीछे हमारा एक 15 इंची का लगा हुआ है। हेलो भाई, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। भाई आज हमारे सामने आप देख सकते हो मारुति सुजुकी की तरफ से गाड़ी आती है भाई, हैचबैक। ये है अपनी इग्निस, एंट्री लेवल गाड़ी आ जाती है कहीं ना कहीं स्विफ्ट वगैरह या इन गाड़ियों से कॉम्पीट करती है। और ये वाली गाड़ी आप देख सकते हो कुछ यूनिक मॉडिफाई हो रखी है। मैं एक बार इस गाड़ी के आप ओनर से बात करवाता हूँ आपकी। तो कैसे हो भाई आप? बड़े भाई। भाई सबसे पहले आपका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हो जाए। मेरा नाम आरिश है और मैं दिल्ली में रहता हूँ। भाई इस गाड़ी की हम कुछ बात कर लें तो कौन सा मॉडल होने वाला है? भाई ये 2018 मॉडल है। 2018 मॉडल है और पेट्रोल ऑटोमेटिक। तो मतलब बेस मॉडल, टॉप मॉडल उनमें ये भाई टॉप से एक नीचे का वेरिएंट है। टॉप से एक नीचे और ऑटोमेटिक है ये वाला? ऑटोमेटिक है। तो ये वाली गाड़ी लेने का कैसे विचार बना आपका 2018 में? भाई मतलब हमारे पास एक पहले नैनो थी तो वो मतलब बहुत चलाई, वो फिर टूट गई। उसका एक बड़ी गाड़ी लेने का प्रोग्राम बना, फिर एक बड़ी गाड़ी ली BRV। फिर उसकी जब अब हर जगह तो उसे लेके जा नहीं सकते, अब छोटी गाड़ी भी चाहिए घर में एक। तो ये हमारे दादा ने ली थी कि एक छोटी गाड़ी ले लो। तो उनको फिर हमने सामने 3-4 वो रखी थी वैरायटी, मतलब देख लो कौन सी चाहिए, स्विफ्ट चाहिए, बलेनो चाहिए, एक ही है। कहने लगे ये वाली लो, ये वाली मुझे अच्छी लग रही है। तो ये उनके कहने पे आई थी वाली गाड़ी। कितने कुछ की पड़ी थी 2018 में भाई? यार ये ऐसी कुछ 6.5 पौने 6 की पड़ी थी मेरे ख्याल से, 7 से कम की थी। 7 से कम। और ऑटोमेटिक गाड़ी कहीं ना? ऑटोमेटिक गाड़ी है। अब वैसे इस गाड़ी की मॉडिफिकेशन की हम कुछ बात कर ले तो आपने लुक्स वगैरह भी और काफी अच्छी मॉडिफाई करवा रखी है गाड़ी। हाँ जी। मॉडिफिकेशन से बात करें तो कितना कुछ खर्चा कर दिया होगा अभी तक इस गाड़ी में? भाई असल में इस गाड़ी का जो ये ओवरऑल व्यू है ये 4 बारी चेंज हो गया है। 4 बारी मतलब पहले कुछ थी, फिर कुछ हुई, फिर कुछ थी, फिर कुछ हुई। तो कुछ कह नहीं सकता अभी मैं क्या खर्चा। तो भाई इस गाड़ी पे अभी तक वैसे एक आइडिया बता दीजिए कि कितने पैसे लगे हुए हैं? भाई 2 लाख रुपए के राउंड लगे हुए हैं। और वैसे टेस्टफुली पूरी मॉडिफिकेशंस करवा रखी है। हाँ जी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हैवी म्यूजिक सिस्टम हो या फिर वैसा हो। आउटर से आप लुक्स वगैरह देखोगे तो भाई पूरी अलग तरीके से जैसे रैप वगैरह करवा रखी है, पेंट करवा रखी है, रूफ भी डिफरेंट है इसकी और कुछ स्टिकरिंग वगैरह करवा के बहुत तगड़ी के लुक बनवा रखी है भाई ने गाड़ी की। जैसे कंपनी से बात करें तो इसके अंदर एलॉय आते ही नहीं होंगे? नहीं, इसके अंदर स्टील रिम्स आते थे। अच्छा, अब जैसे एलॉय व्हील की हम बात कर लें तो योकोहामा की ये वाले टायर है 16 इंचेस। हाँ नहीं, ये 15 इंच है। योकोहामा की S-Drive है ये। अच्छा, योकोहामा का S-Drive का टायर है और फिर BBS किसके ओरिजिनल एलॉयज है। ओरिजिनल एलॉय है। कितने कुछ के एलॉय पड़े थे भाई ये ओरिजिनल? भाई ये ओरिजिनल और टायर मिला 82-85 कुछ। अच्छा, और ये वाला डिजाइन लगवाना कैसे विचार रहा? क्योंकि ये तो बहुत यूनिक डिजाइन है एक तरीके से, डीप डिश बोलते हैं इसको। और आजकल तो एक ऐसे वो फॉक्स वाले चलते हैं 4 फॉक्स। हाँ, जब लेने के लिए गए थे 2 डिजाइन थे, एक उसने ब्लैक में दिखाया था, एक उसने ये दिखाया था। मतलब पहले से ये था कि जो अलॉय लेना है वो डीप डिश में ही लेना है, मतलब ऐसा नहीं लेना जो नॉर्मल गाड़ियों में लगा रहता है। पहले से सोच रखा था कि अगर अलॉय लेना है तो डीप डिश में लेना है। ठीक है। तो फिर उसमें एली कैटेगरी दिखाई। एक उसमें आते थे थार के 17 इंची के, 15 इंची के, जो थार में लगते हैं ना नॉर्मल, वो ब्लैक कलर के जो नॉर्मल से होते हैं स्टील रिम, एक वो थे। लेकिन ये वाले ज़्यादा अच्छे लग रहे थे तो इसलिए ये वाले लगवाए। इसके अलावा और बात कर लेते हैं जैसे फ्रंट प्रोफाइल से। ये तो एलॉय की बात हो गई भाई। जैसे यहाँ पर आपने कार्बन फाइबर का पूरा फोर्ज कार्बन का यहाँ पे आपने रैप भी करवा रखा है इस गाड़ी के अंदर। ये पूरा रैप है। और कितना टाइम हो गया वैसे इस मॉडिफिकेशंस को बात करें तो टोटल गाड़ी में? इस लुक में होगा इसको 4-5 महीने। 4-5 महीने में इस लुक में? अच्छा, इससे पहले कैसी लुक करवा रखी थी भाई? मतलब क्या क्या फोटो दे दूंगा आपको, वो डाल देना। उससे पहले कुछ और थी, साइड में स्टिकरिंग कुछ और थी, फिर उससे पहले कुछ और थी, फिर उससे पहले कुछ और थी। मतलब अब ये एक तरीके से पूरा नया लुक है ये। अच्छा, नया। वैसे आप चेंज करते रहते हो अपने हिसाब से। वैसे ये इलीगल है कहीं ना कहीं हम बात करें तो ये इसके ऊपर चलाना है, RC वॉल्यूशन का हो जाएगा क्योंकि गाड़ी का कलर जो ओरिजिनल है वो ग्रे ही है। हाँ, लेकिन गाड़ी का जो ओरिजिनल कलर है ग्रे है। ये जो कलर है ये मतलब पूरी गाड़ी पेंट हो रखी है। ठीक है। और ये जो ग्रे कलर है ये RC वाला नहीं है, ये थोड़ा डार्क है उससे। जो इसका ओरिजिनल कलर आता है गाड़ी के ऊपर वो थोड़ा लाइट ग्रे होता है, लेकिन ये जो ग्रे कलर है थोड़ा डार्क ग्रे है। ठीक है। और वैसे सामने से और बात कर लेते हैं तो ये भाई मजबूरी में लगवाए थे, शौक के लिए लगाए? शौक के लिए लगवा रखे हैं। अच्छा, मजबूरी में भी लगवाते हैं, बम्पर के लोग टूट जाते हैं, एक वो चीज रहती है। और सामने से यहाँ पर आपने ये लिखवा रखा है भाई, ये गाड़ी का नाम दे रखा होगा आपने। ये और छज्जे से बात करें तो रैप करवा रखी है या फिर पेंटेड है? भाई पूरी गाड़ी पेंटेड है, जैसे मैंने बताया पूरी गाड़ी पेंटेड है। फेंडर हो गई, इसकी डिग्गी हो गई, छत हो गई, पूरा पेंटेड है। पेंट करवाने का कैसे विचार बना कि मतलब रैप भी करवा लेते हैं भाई गाड़ी बेचनी तो है नहीं। ठीक है। मेरे साथ ही रहनी है। अब 15 साल का अगर चले ना चले, खड़ी रहनी है घर में, बिकेगी तो नहीं है फिलहाल। तो भाई जैसी मेरी मर्जी मैंने करा दिया। ठीक है। मतलब पेंट सही है, उतरता नहीं है कल को, नहीं मैं बताता हूँ क्या। असल में मैंने साइड में पहले इसमें फेंडर में पहले वो करा रखी थी रैपिंग। तो हुआ क्या था, बच्चों ने मतलब उंगली कर करके अच्छे से यहाँ से देखोगे ना तो इधर की तरफ से भी उखाड़ रखा है ये। ठीक है। यार जैसे कि इस पर रैप हो रखा है तो इधर की तरफ से भी उखाड़ रखा है। तो पेंट से ये रहता है कि मतलब भाई पहली चीज तो कोई उंगली नहीं करता और फिर एक लंबा काम रहता है।
कल को कोई दिक्कत भी नहीं आती पेंट चेंज कराने में या हाँ वैसे जी, मतलब। हाँ जी। और ये वैसे क्या लिखवा रखा है भाई? भाई ये मेरा नाम लिखा हुआ है आरिश। आरिश लिखा हुआ, कौन सी लैंग्वेज में लिखा ये हुआ है? भाई चाइनीज में लिखा हुआ है। चाइनीज में लिखवा रखा है। हाँ। और इसके अलावा जैसे पीछे भी भाई पूरी डिग्गी इस तरीके की पूरी पेंट करवा रखी है अलग पेंट हाँ में। जी। ये थोड़ी अलग ही लुक दे रही है भाई, ड्यूअल टोन भी नहीं कह सकते इसका, हाँ। गाड़ी ही अलग एक तरीके की है, हाँ। क्योंकि आगे के फेंडर रूफ और पीछे ये इस तरीके का हाँ जी। बूट में ये चेंजेस करा रखे हैं। हाँ जी। इसके अलावा साइड मिरर वगैरह आपने भाई बैटमैन कवर के हाँ उस जी। तरीके के है। और जैसे बात करें जैसे पीछे एग्जॉस्ट भी लगा हुआ है भाई इसके हाँ जी। अंदर, वेलवेट्रॉनिक एग्जॉस्ट है, नॉर्मल फुल स्ट्रेट क्या है भाई? ये जैसे कि ये गाड़ी मेरी स्टेज 2 है और इसमें पूरा डी कैट हो रखी है ये, और वेलोट्रॉनिक लगा हुआ है इसके अंदर। लेकिन ये स्टेज मतलब हेडर्स चेंज नहीं है इसके, मतलब स्टेज 2 में हेडर्स चेंज होते हैं, पूरी फुल सिस्टम होती है। ये फुल सिस्टम नहीं है। मुझसे पहले लोगों ने कहा था कि भाई स्टेज 2 मत करवाओ, क्या कहते हैं तुमने गाड़ी के हेडर्स चेंज नहीं करा रखे ये वो। लेकिन भाई मुझे इसको इसी स्टेज 2 पे 2 साल हो गए चलाते चलाते, इंजन वाइज भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, और ना मतलब गाड़ी की परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है, भागती भी बहुत बढ़िया, मतलब 100 तो पता नहीं चलता कब टच कर जाती है। जैसे स्टेज 1 से स्टेज 2 आपने करवाई तो उसमें कितना आपको डिफरेंस नहीं पता मतलब चला? मेरी गाड़ी नॉर्मल थी स्टॉक, डायरेक्ट मैंने स्टेज 2 कराई, स्टेज 1 नहीं कराई। अच्छा। हाँ। स्टेज 2 पे करवाने में कितना डिफरेंस आ गया बहुत भाई डिफरेंस है भाई, बहुत परफॉर्मेंस में? बहुत डिफरेंस है ठीक है। और स्टेज 2 से जैसे वेलवेट्रॉनिक है तो भाई। इसमें जैसे कि pops मेरी and गाड़ी bangs नहीं भी आएंगे। ऑटोमेटिक है, मतलब लोग कहते हैं कि भाई मैनुअल गाड़ी तो अगर स्टेज 2 जिसके अंदर टॉर्क ज़्यादा होता है बर्नआउट मार देती है पहले दूसरे गियर पे भी। ये भाई ऑटोमेटिक होने के बाद इतना पावर है इसके अंदर स्पीड में कि पहले और दूसरे पे बर्नआउट मार देती है आराम से। अच्छा, ऑटोमेटिक भी, ऑटोमेटिक में कहीं ना कहीं पावर वैसे कम हाँ रहती है ऑटोमेटिक में कहते हैं पावर कम है, लेकिन भाई इस गाड़ी में मुझे ऑटोमेटिक में पूरी पावर फील हो रही है, पूरी कोई अच्छा। मतलब शिकायत की दिक्कत नहीं है इस गाड़ी से मुझे। मतलब स्टेज 2 करवाने का मेन रीजन क्या था भाई? भाई स्टेज 2 कराने का मेन रीज़न ये था कि सबसे पहली चीज़ तो इसकी परफॉर्मेंस एनहांस हो जाए, और दूसरा पॉप्स एंड बैंग्स। ठीक है, हाँ जी। मतलब वो लगवाया एग्जॉस्ट, नहीं तो नॉर्मल आवाज करता है वो, पॉप एंड पहले बैंग्स पहले एग्जॉस्ट लगा हुआ था मेरे वेलोट्रॉनिक को, लगे हुए 3 साढ़े 3 साल हो गए। पहले थोड़ा टाइम उस पर चलाई, फिर उसके बाद दिमाग में आया कि स्टेज 2 करानी है, फिर स्टेज 2 कराई उसके बाद। ठीक है। लेकिन अभी मैं इसे कंसिडर नहीं करूँगा कि प्रॉपर स्टेज 2 है, क्योंकि हेडर्स चेंज नहीं है, एयर फिल्टर नहीं है, और कोल्ड एयर इनटेक नहीं है, तो मैं अभी प्रॉपर कंसिडर नहीं कर सकता। लेकिन कह सकते हैं कि हाँ स्टेज 2 है, क्योंकि रीमैप और इश्यू रीमैप तो हो ही रखा है। एवरेज की कुछ हम बात कर लें गाड़ी की, तो भाई क्या कुछ एवरेज दे देती है अब? 7.5 8 ऑटोमेटिक, मतलब ऑटोमेटिक है, ऑटोमेटिक में भी 7-8 की एवरेज दे रही है। सिटी में आप बात कर रहे हो, सिटी ट्रैफिक में नहीं, ओवरऑल ओवरऑल देती है। ओवरऑल तो थोड़ा खींच के भी चलाते होगे कि वो चीज़ है भाई, एग्जॉस्ट हाँ। लगने के बाद थोड़ा ज्यादा ही रेव हो जाती है हाँ गाड़ी। जी, हाँ जी। मतलब पहले जब इसके अंदर अलॉय व्हील नहीं लगे हुए थे, खाली एग्जॉस्ट लगा हुआ था, तो मेरे 12.5 13.5 की दे रही थी, 12.5 13.5 की एवरेज दे रही थी जब इसके अंदर एग्जॉस्ट लगा हुआ था, अलॉय व्हील नहीं लगे हुए थे। अलॉय व्हील लगने के बाद फिर इसकी एवरेज हुई 10 10.5। फिर जब स्टेज 2 कराई तो प्रॉपर ड्रॉप आया 7.5 8 7.5 8, कभी 9 चली आती है, उससे ज़्यादा नहीं जाती। सही है। अब भाई जैसे एग्जॉस्ट की हम कुछ बात कर लें, तो कहाँ से आपने एग्जॉस्ट इसके अंदर इंस्टॉल भाई कराया इसका था? जो एग्जॉस्ट लगा था वो साइलेंसर हाउस से करवाया था मैंने, और स्टेज 2 ट्यून जो मैंने कराई है वो रोहिणी से कराई है, ड्राइवेंची से। अच्छा, उन्होंने बहुत बढ़िया काम करके दिया, नो डाउट। ठीक है। तो एक बार भाई थोड़ी सी आवाज़ सुन लेते गाड़ी की, कैसी कुछ आवाज़ होने वाली है। बिल्कुल। तो भाई ऐसा कुछ एग्जॉस्ट था, आपने आवाज़ वगैरह सारी सुन ली थी गाड़ी की, काफ़ी लाउड है और पॉप्स एंड बैंग्स भी है इसके अंदर। चलती गाड़ी के अंदर भी आते होंगे नॉर्मली, या फिर आप मतलब? नहीं मतलब बंद रहता है एग्जॉस्ट, तो जब भी आवाज़ आती है पॉप्स की, जब फटते हैं ना तो फील होता है कि हाँ मतलब आवाज़ आ रही है पॉप्स की, बंद है एग्जॉस्ट में भी। अच्छा। हाँ जी। और भाई कितना कुछ खर्चा आ गया था ये करवाने में? भाई एग्जॉस्ट का मेरा आया था 23-24 हज़ार, और फिर जब मैंने ट्यून कराई थी तो ट्यून में आया था 21-22 हज़ार, मतलब 55-60 के लपेटे में आ गया था 55-60 एग्जॉस्ट। और अभी तक वैसे कोई दिक्कत नहीं आई है कैसी भी, किसी भी तरीके की? नहीं भाई, एग्जॉस्ट में भी और वैसे भी भाई। इंजन में भी? नहीं भाई। ठीक है। और वैसे भाई सर्विसिंग वगैरह, जैसे 8 साल पुरानी गाड़ी है तो कितने कुछ किलोमीटर चला दिया आपने? भाई ये मेरे ख्याल से 55,000 या 60,000 चली हुई है। 60,000 किलोमीटर। अभी भी कंपनी से सर्विस होती है, बाहर से कराते हो? भाई इसकी बाहर से होती है, क्योंकि कंपनी वाले नहीं करते सर्विस। हाँ, क्योंकि स्टेज 2 भी हो गई है भाई, इतने सब कुछ करवा और रखा है। इसका कोई इंश्योरेंस भी नहीं करता अब। अच्छा, इंश्योरेंस भी नहीं है इस गाड़ी का। अच्छा। और एक चीज और है, जैसे आप लुक देखोगे तो पीछे एक पहले स्पॉइलर लगा हुआ है, उसके बाद एक और पीछे इसके अंदर भाई ने स्पॉइलर लगवा भाई रहा है। जैसे कि पता है क्या, ये जब गाड़ी आई थी तो ना इसमें ये तो कंपनी वाला स्पॉइलर है, लेकिन ये कंपनी ने दिया नहीं था, ये मतलब ऐसी पीछे से ऐसी आई थी। ठीक है। तो फिर हमारा दो है कि इसमें मतलब लुक अच्छी लगती है स्पॉइलर से, तो हमने पहले इसमें बैटमैन लगाया छोटा वाला, तो उसमें देखा यार लुक सही तो आ रही है, लेकिन बहुत छोटा छोटा लग रहा है, मतलब वो मज़ा नहीं आ रहा। फिर हमने इसमें ये वाला लगवाया, कंपनी वाला ही। फिर कंपनी वाला लगवाने के बाद दिमाग में आइडिया आया कि यार इसके अंदर ये यूनिवर्सल स्पॉइलर होता है,
फिर कंपनी वाले के अंदर यहाँ पे ऐसे यहाँ पे ओवर एक्सटेंड कर दिया हाँ, इसके फिर अंदर। यहाँ पे पहले इसको कटवाया थोड़ा कंपनी वाले को, फिर इसको अंदर डाला, फिर यहाँ पे कंपनी वाले में एक नट लगे, फिर यहाँ लगे, तो फिर ये ऐसे पूरी लुक आ गई। तो ये हिलता नहीं है भाई नहीं कल को भाई, जैसे ये नहीं हिलता भाई, ये प्रॉपर है, पूरा फिक्स है ये, प्रॉपर फिटिंग है इसकी। वैसे मैंने सुना हिल जा साल 1.5 साल में, मतलब जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो यहाँ पे हल्के हल्के फट रहा है थोड़ा थोड़ा, जैसे कि ये यहाँ पे ऐसे, तो ये हल्का हल्का साल 1.5 साल में रिपेयरिंग मांगता है, बस रिपेयरिंग हो जाती है। ठीक है, चलो भाई इसी के साथ गाड़ी के अंदर चलते हैं और गाड़ी के अंदर से देख लेते हैं। तो गाड़ी के इंटीरियर से देखो भाई ने ना, एक तो पहले ये डिप करवा रखी है ना, हाइड्रो डिप है। नहीं, हाइड्रो डिप नहीं है इसमें, वो मतलब टेप चढ़ी हुई है। अच्छा, हाँ, और इसके अलावा सामने से आप देख सकते हो TS20 मतलब म्यूजिक सिस्टम भी अपग्रेड है इसके अंदर। इसके ऊपर स्पेसिफिकली बात करेंगे कि म्यूजिक सिस्टम में क्या कुछ लगा हुआ है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये भी इसके अंदर भी रैप करवा रखा है। ये पूरा रैप हो रखा और ये देखो भाई कुछ तलवार सी लगा रखी है गियर नोक की जगह, एक तरीके पूरी तलवार जैसी है, पूरी नीचे से ऊपर तक पूरी ये तलवार है एकदम। और कितना कुछ खर्चा आ गया था भाई इस तलवार को बनवाने में। मैं मतलब बनवाई नहीं थी, ऑर्डर करी थी मैंने, लेकिन फिर उसके बाद ये गियर बॉक्स का जो ये है ना, ये पाइप, ठीक है, ये खुद बनवाना पड़ा था। मतलब अप्रॉक्स 1500-1800 का खर्चा आया था इसे पूरे को पूरे को बनवाने में। अच्छा, और दबता भी है भाई, जैसे गियर दब के लगते हैं इस गाड़ी में। नहीं, इसमें दबाने की जरूरत नहीं, क्योंकि रिवर्स यहाँ पर है, तो ये रिवर्स चल गया, ये न्यूट्रल, ये ड्राइव, ये मैनुअल। अच्छा, सही है, कोई दिक्कत नहीं हाँ, आती। कोई दिक्कत देखने में लगता है कि भाई कुछ तलवार है, अब बढ़िया है। अगर हम खोलना चाहते हैं इसको खोल भी सकते हैं, फिर अच्छा, ऐसे इस करके तरीके से खुल निकल भी जाती है इजीली। ठीक है, और भाई ने शेयरिंग में भी यूनिक कुछ अपनी कलाकारी कर रखी हाँ, है। ये थोड़ा मतलब वो थोड़ा कार्टून जो था ना, हाँ, थोड़ा उसका रैप हो रखा है यहाँ पे लोगो पे और इसके इस पे, थोड़ा मतलब स्पोर्टी लुक आ जाती है इससे। ठीक है। और इसके अलावा बात करें तो भाई जैसे कंपनी से इसके अंदर स्टीरियो वगैरह आया था, स्पीकर भी आए होंगे भाई, कंपनी जो स्टीरियो दे रही है तो। स्पीकर तो मतलब वो बेकार ही थे, तो निकाल के फेंक देते, तो उसके बाद इसमें मिड रेंज लगवाई है 4। अच्छा, मिड रेंज की हम कुछ बात करें तो कौन सी मिड रेंज लगी हुई है? भाई ये MTX की मिड रेंज लगी हुई है, 110 RMS की सिंगल। ठीक है, और आगे जो दो TS20 लगे हुए हैं। और जो मेरी मिड रेंज है, ये रन कर रहा है MTX का ही 4 चैनल का एम्प, क्योंकि MTX की मिड रेंज है, तो मैंने MTX का ही मोनो फुल लिया है 4 चैनल एम्प, और इसमें एक मोनो लगा हुआ है मोको का 1500 RMS का, 2 बूफर लगे हुए हैं, और दोनों बूफर मेरे हैंडमेड है। मतलब हमारा काम ही इसी चीज़ का है, बूफर्स का, तो वो हमारे हैंडमेड बूफर्स हैं। एक बार भाई पीछे चल के वूफर्स देखते हैं कि किस तरीके के भाई ने इंस्टॉल करवा रखे हैं। तो यहाँ देखो इस तरीके के भाई ने 2 एम्प्स की प्लेसमेंट करा रखी है। एक मोनो एम्प है, एक 4 चैनल है अपना, ये वाला मतलब 4 चैनल है। ये मोको का अपना 1500 RMS ब्लैक सीरीज का अपना मोनो एम्पलीफायर लगा हुआ है। और ये पीछे देखोगे तो आप कुछ यूनिक लगवा रखा है। पीछे डिग्गी में कुछ अभी प्रॉब्लम आ रही है तो वो ओपन करके अभी दिखा नहीं कर सकते। जैसे कि ये हमारा 12 इंची का डबल कॉइल का बूफर लगा हुआ है एक, और इसके पीछे हमारा एक 15 इंची का लगा हुआ है। अच्छा, एक यहाँ पर आप देखोगे तो ये 15 इंची का यहाँ पर एक वूफर लगा हुआ है। RMS की हम भाई कुछ बात कर ले तो कितने कुछ RMS के दोनों वूफर्स होने वाले हैं भाई? जैसे कि ये मेरा ना असल में हैंडमेड है दोनों, तो कुछ ऐसा मुझे प्रॉपर पता नहीं है कि कितने RMS का कितने RMS का नहीं है, लेकिन अगर देखा जाए तो आप कह सकते हो कि 1200-1300 RMS के अराउंड है, क्योंकि हमने टेस्टिंग के लगाए दोनों बूफर। हम टेस्ट कर रहे हैं कि हमारे जैसे कि जो हमारा 15 इंची का बूफर है वो सिंगल कॉइल में है, तो हम अभी टेस्टिंग कर रहे हैं अभी 4-5 महीने की, मतलब कैसा आउटपुट आ रहा है। फिर उसके अंदर हम डबल कॉइल, ट्रिपल कॉइल, फिर इस हिसाब से फिर उसको RMS के हिसाब से करेंगे हम। ठीक है, तो भाई एक बार इसकी आवाज़ सुन लेते हैं कि कैसी कुछ आवाज़ होने वाली है। तो भाई ऐसा कुछ पूरा रिस्पांस था इस वाली इग्निस का। आपने ऐसी इग्निस तो भाई अभी तक देखी नहीं होगी मेरे हिसाब से। भाई देखो, मैं सच बताऊं तो मैंने सिर्फ एक इग्निस देखी है जो रेस पैक बनी हुई है प्रॉपर, इस तरीके की इग्निस और इस तरीके से मतलब बनी हुई और इस तरीके का म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ मैंने सच बताऊं तो देखी नहीं है। और मैं क्लेम भी नहीं कर रहा कि ये वन इन इंडिया है भाई, फिर बंदे फिर बोलते हैं कि ऐसे कैसे हो गई ये वो, तो मैं क्लेम भी नहीं कर रहा हूँ। बाकी
अब आप डालोगे वीडियो तो उस पर देखते हैं कैसे कैसे, कोई बंदा बोलेगा, किसी को पता होगी तो भाई किसी का किसी सीखनेस होगी तो ने भी बताएगा। देखी हो या किसी के पास भी होना है सीखने जिसने इस तरीके का काम करवा रखा हो, तो इस वीडियो के ऊपर कमेंट करके बता सकता है भाई। और ये पूरा रिस्पॉन्स था इग्निस का। सो भाई इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद आपका अपना एक पूरा एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए इग्निस का।